हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑनलाइन ज्ञानपुर में। और कैसे हैं आप लोग? ठीक है। तो दोस्तों, हम क्या पढ़ रहे थे? संख्या पद्धति। ठीक है। तो आज शुरू करेंगे आज का अपना हम क्वेश्चन। तो बिना देर के आप पहला क्वेश्चन नोट करेंगे। बिना देर किए हुए आप पहला क्वेश्चन नोट करेंगे। कुछ गड़ेरिया अपनी भेड़ें चरा रहे हैं। कुछ गड़ेरिया अपनी भेड़ें चरा रहे हैं। यदि जमीन पर कुल 230 पैर यदि जमीन पर कुल 230 पैर तथा उनकी सिरों की कुल संख्या 60 हो तो भेड़ों की संख्या कितनी होगी? भेड़ों की संख्या कितनी होगी? ठीक है। क्वेश्चन आपने नोट कर लिया। आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे हम। कुछ गड़ेरियां भी हैं वहां पे, तो आप मान लेंगे गड़ेरियों की संख्या क्या? यक्स। गड़ेरियों की संख्या आप यक्स मान लेंगे और भेड़ों की संख्या वाई मान लेंगे। ठीक है दोस्तों। तो पहले बार में आपको क्या बोला है कि कुल सिरों की संख्या, क्या बोला है दोस्तों? नहीं, कुल पैरों की संख्या बोला है ना। जमीन पर कुल 230 पैर हैं। जमीन पर कुल कितने पैर हैं? 230। ठीक है दोस्तों, कुल पैर हमने लिख लिया। अच्छा, ये गड़ेरियां हैं, मतलब आदमी है, ये भेड़ हैं। ठीक है दोस्तों, भेड़ है ना। तो एक भेड़ के कितने पैर होते हैं? 4। और ये गड़ेरिया जो ये आदमी होते हैं ना, तो आदमी के पैर कितने होते हैं? 2। ठीक है। तो कितना हो जाएगा कुल? यानी अगर यक्स गड़ेरियां हैं तो पैर कितने होंगे? 1 का 2 है, तो यक्स का 2 यक्स, 2 से गुणा हो जाएगा। यानी कुल गड़ेरियों के पैरों की संख्या 2 यक्स प्लस ये कुल पैरों की संख्या है ना। तो हम भेड़ जितने उनके पैरों की संख्या और गड़ेरियों के पैरों की संख्या जोड़ देंगे तो कुल निकल जाएगा। अच्छा, ये भेड़ों की संख्या वाई हो गई। और एक भेड़ के कितने पैर होते हैं? 4। कितने होते हैं? 4। तो 4 से गुणा कर दो, सभी पैर निकल गए। और इन्हीं दोनों को जोड़ के कुल पैर 230 बोला है ना। इसी को जोड़ के बोला है ना, कुल पैरों की संख्या 230। समझ में आ रहा है? भेड़ के 4 पैर होते इसलिए हमने 4 से गुणा किया भेड़ों की संख्या में, और आदमी के 2 पैर होते इसलिए हमने गड़ेरियों के पैरों की संख्या में 2 से गुणा किया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। यहां पे 2 कॉमन ले लो आप। जब 2 कॉमन लोगे तो यहां क्या बचेगा? यक्स। यहां क्या बचेगा? 2y। दोस्तों, जो 2 आप कॉमन लेंगे तो यहां पे ये 2 आ जाएगा। ठीक है। तो ये इधर जाके भाग हो जाएगा। तो जब ये भाग हो जाएगा दोस्तों, तो इसमें भाग कर दो। 2 एकम 2, 2 एकम 2, 1 बच गया, 10 हो गया, 2 5 10। यानी क्या हो जाएगा दोस्तों? सीधा ये इसको सीधा आप 2 को आप मिटा दीजिए, काम खत्म इसका। अब ये क्या हो गया आपका? समीकरण एक तो मिल गया हमें कि x प्लस 2y बराबर 115। समीकरण नंबर 1। दूसरा पॉइंट आप देखेंगे। दूसरा पॉइंट क्या दिया है? यदि सिरों की कुल संख्या 60 है। सिरों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? 60 है। तो कुल सिर 60 हमने कर लिया। अच्छा, भेड़ के भी सिर एक ही होते हैं और आदमी के भी सिर एक ही होते हैं। यानी क्या हो जाएगा? x प्लस वाई बराबर कितना? 60। समीकरण 2 दोस्तों। ठीक है। अब एक काम करिए, देखिए कुछ नहीं करना, ये दोनों बराबर है ना। तो आप क्या करोगे? समीकरण 1 में से 2 को घटाने पर देखिए तो ये चिन्ह बदल जाता है। जब घटाते हैं आप ना, तो इसका चिन्ह विपरीत हो जाता है। यहाँ प्लस तो ये माइनस, प्लस तो माइनस, प्लस है ना तो माइनस। ठीक है दोस्तों। अच्छा, ये माइनस ये प्लस खत्म हो जाएगा, और ये माइनस है, ये प्लस है। तो बड़े में छोटे को घटा लेंगे, बड़े वाले का चिन्ह बड़ा ये है ना, तो बड़ा वाले का चिन्ह प्लस है। ठीक है। और 2 में से 1 जाएगा तो 1, और 1 को हम लिखते नहीं है, बस y लिख देंगे। और यहाँ वही हाल है, ये प्लस ये माइनस घट जाएगा तो घटा लो। 5 में से 0 गया तो 5, और 11 में से 6 गया तो 5। यानी y बराबर दोस्तों 55। y क्या माने थे हम? भेड़ों की संख्या। क्या माने थे? भेड़ों की संख्या। आपसे पूछा था क्या कि भेड़ों की संख्या ज्ञात करो, तो आ गया ना भेड़ों की संख्या 55। आ गया ना? कोई दिक्कत है नहीं ना?
अगर कोई दिक्कत हो आप कमेंट करिए, तुरंत समाधान किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे। एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं, एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं, पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, उनके सिरों की कुल संख्या 35, उनके सिरों की कुल संख्या 35। मतलब दोस्तों तोते और बकरी दोनों को मिला के बोल रहा है कि उनके सिरों की संख्या कुल 35 तथा पैरों की कुल संख्या 90, तथा पैरों की कुल संख्या 90। तोतों की संख्या ज्ञात कीजिए। तोतों की संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन आपने नोट कर लिया। आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे। मान लो तोते यक्ष हैं, तोता को क्या मान लेंगे? यक्ष। माना यक्ष तोते बैठे हैं। और बकरी को क्या मान लेंगे दोस्तों? कुछ भी मान लो यार, बकरी को आप वाई मान लो, वाई जेड पी क्यू आर एस टी कुछ भी मान लो, मानना आना चाहिए बस। अब दो समीकरण दिया है, दो शर्तें दिया है, बस बना के हल कर लो, उत्तर आ जाएगा। तो आइए देखते हैं पहली शर्त। पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, उनके सिरों की कुल संख्या, मतलब सिरों की संख्या दिया है पहले ना, कितना दिया है सिरों की संख्या दोस्तों? 35 दिया है, कुल सिर 35 हैं। तो तोते और बकरी दोनों के सिर मिलाकर 35 दे रखा है। ठीक है दोस्तों, तो तोते का सिर कितना होता है? एक तोता है सिर कितना होगा? एक ही होगा। एक बकरी है सिर कितना होगा? एक ही होगा। यानी क्या हो जाएगा? दोनों के सिरों की संख्या जोड़ देंगे, ये 35 समीकरण नंबर 1। कोई दिक्कत है नहीं ना? बस अब पैरों की संख्या बोला है, अब पैरों की संख्या बोला है दोस्तों कि कुल पैरों की संख्या। तो एक तोता कितने पैर होते हैं? 2 होते हैं। तो यक्ष तोता कितने पैर हो जाएंगे? 2 से गुणा कर दो, मतलब 2 यक्ष। प्लस एक बकरी के कितने पैर होते हैं? 4 होते हैं। तो वाई बकरियों के पैर कितने हो जाएंगे? वाई में 4 से गुणा कर दो, सभी पैरों की संख्या निकल जाएगी। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों? 4 वाई बराबर कितना? 90। कितना दोस्तों? 90। ठीक है, 90 ही है ना? हाँ 90 ही है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ भी 2 कॉमन ले लो आप। तो 2 कॉमन लोगे तो यहाँ क्या बचेगा? यक्स और यहाँ 2 वाई, और जो 2 हम कॉमन ले रहे हैं दोस्तों यहाँ पे बाहर आएगा, तो उस 2 से इस पूरे में गुणा है ना। यहाँ देखिए, आप जब ये 2 कॉमन ले रहे हैं दोस्तों, तो ये कॉमन हो गया 2 से इस पूरे में गुणा है, इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा। तो 90 में 2 से भाग दोगे तो कितना आ जाएगा? 45 यानी 45। ठीक है दोस्तों, इसका काम खत्म ना? अब कोई दिक्कत है नहीं ना? बस ये समीकरण 2 हो गया दोस्तों, बस काम हो गया। अब देख लो क्या करना है हमें, अब देख लो क्या करना है हमें, किसकी संख्या बतानी है। तो तोतों की संख्या ज्ञात करो, मतलब तोता यक्ष माने थे ना, यक्ष का मान ज्ञात करना है। अगर 1 से 2 घटा देंगे बिना कुछ किए तो यक्ष तो कट जाएगा, फिर लंबा हो जाएगा। इसलिए क्या करेंगे, हमें ये y का मान नहीं चाहिए, x का मान चाहिए। तो इस y को हम जोड़ के या घटा के कैंसिल कर देंगे तो x का मान आ जाएगा, वही उत्तर होगा। तो यहाँ पे 2y है, यहाँ पे y है, तो घटाओगे तो नहीं कटेगा ना। तो समीकरण 1 में 2 से गुणा कर दो। समीकरण 1 में क्या करोगे दोस्तों? 2 से गुणा, तो दोनों पक्षों में गुणा होता है। तो ये 2x हो जाएगा आपका, और ये 2y हो जाएगा, और यहाँ 35 दूनी के 70। ठीक है दोस्तों, अब ये समीकरण बन गया 3। 2 से गुणा कर समीकरण 3 बन गया। बस कुछ नहीं करना दोस्तों, बस हो गया काम। समीकरण 2 में से 3 को घटाने पर, तो ये प्लस चिन्ह है ना, तो ये माइनस, ये प्लस चिन्ह है ना, तो माइनस हो जाएगा। जब भी आप घटाएंगे तो चिन्ह को विपरीत कर देते हैं, मतलब बदल देते हैं, प्लस को माइनस, माइनस को प्लस। ये प्लस है ना तो माइनस। ठीक है, अब यहाँ देखिए, ये -2 और ये -2 यक्ष और ये यक्ष, तो घटेगा इसमें से, लेकिन बड़े वाले का चिन्ह रखेंगे। तो बड़ा माइनस था तो माइनस रख देंगे, और 2x में से x घटेगा तो ओनली x। और ये देखिए माइनस चिन्ह प्लस चिन्ह बराबर हैं, कट गए ना। जब भी बराबर चिन्ह हो और जब भी विपरीत चिन्ह हो और संख्या बराबर हो तो संख्याएं कटकर 0 हो जाती हैं। तो ये 0 हो गया। और यहाँ देखिए ये बड़ा है ना, तो इसका चिन्ह माइनस। अब 70 में से 45 को माइनस कर दो, तो 10 में से 5 गया तो 5, और 7 में से 6 हो जाएगा, हासिल दिया तो ना, 6 में से 4 गया तो 2। ठीक है दोस्तों,
ठीक है ना, कोई दिक्कत है नहीं। बस ये माइनस से माइनस खत्म, x बराबर 25। x किसको माने थे हम, तोता माने थे, तो कितने तोता आगे निकल के 25। कितने आगे दोस्तों, 25। बस हो गया, कोई दिक्कत हो तो कमेंट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे। एक तालाब के किनारे, एक तालाब के किनारे बगुले अपना चारा चुग रहे हैं। बगुले अपना चारा चुग रहे हैं, मतलब कुछ बगुले हैं जो अपना चारा चुग रहे हैं, मतलब खा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, वहीं कुछ कुत्ते खेल रहे हैं, वहीं कुछ कुत्ते खेल रहे हैं। यदि उनके सिरों की कुल संख्या, यदि उनके सिरों की कुल संख्या 24 हो तथा पैरों की कुल संख्या 60 हो, तथा पैरों की कुल संख्या 60 हो, तो बगुलों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो बगुलों की संख्या ज्ञात कीजिए। कुछ नहीं करना दोस्तों, दो समीकरण बना लो आप। बगुलों को मान लो x, बगुलों को क्या मान लोगे, बगुलों मने बकुला, बगुलों को x मान लो, और कुत्तों को क्या मान लोगे, y मान लो दोस्तों। कुत्तों को कितना मान लिया हमने, y। अब बस दो समीकरण, शर्त दिया होगा, शर्त सुन लो। उनके सिरों की कुल संख्या 24 है। सिरों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों, 24, 24। और एक बगुले का कितने सिर होते हैं, एक। और एक कुत्ते का सिर कितना होता है, एक। तो जितने ये होंगे उतने ही तो सिर होंगे, इनकी संख्या के योग के बराबर सिर होंगे। तो हमने लिख दिया, बगुलों की संख्या x मान लिया था हमने, कुत्तों की संख्या y मान लिया था। ठीक है, तो इनके सिरों की संख्या दोनों के योग के बराबर होगा, यानी समीकरण हमारा एक बन गया। अब नेक्स्ट में देखेंगे आप, कुल पैरों की संख्या दिया होगा, तो बगुले के कितने पैर होते हैं, 2 पैर होते हैं। तो कुल पैरों की संख्या, इनके संख्या में 2 से गुणा कर दो, आ जाएगा 2x हो गया ना, प्लस एक कुत्ते कितने पैर होते हैं दोस्तों, 4। कितने होते हैं, 4। तो y कुत्ते हैं, तो कुल कितने पैर हो गए, 4y। ठीक है, बराबर कितना दे रखा है, खुद आप देख लो, 60। कितने दे रखा है, कुल पैरों की संख्या 60। अब एक काम करो, यहां भी कॉमन ले लो, चूंकि सब कट रहा है। कॉमन क्यों ले रहे हैं, चूंकि इधर भी कॉमन है 2 और इसमें भी 2 कॉमन, तो सब कट जाएगा, इसलिए कॉमन ले रहे हैं। 2 कॉमन लेंगे दोस्तों तो क्या बचेगा, x प्लस 2y कॉमन ले लिए तो, और ये आपका 60 है ना, और ये 2 से गुणा, इधर जाके भाग हो गया। तो जब 2 से 60 में भाग दोगे तो कितना आ जाएगा, 30। तो अब इसका काम खत्म, चूंकि इससे भाग दे दिए हम, तो इसको मिटा दो, काम खत्म। ये क्या बन गया दोस्तों, समीकरण नंबर 2। ये बन गया ना। और आपसे पूछा क्या है उसको एक बार देख लो, बगुलों की कुल संख्या बताइए। क्या पूछा है आपसे, बगुलों की कुल संख्या, यानी हमें x का मान ज्ञात करना है दोस्तों। और x का मान, y का मान कुछ भी करो, कैंसिल कर दो, आना चाहिए। तो क्या करेंगे, यहाँ 2y है, यहाँ पे y है, तो जब तक इसको भी 2y नहीं करेंगे मान तो आएगा नहीं। तो इसलिए समीकरण 1 में आप 2 से गुणा कर दो, समीकरण 1 में 2 से गुणा करो तो 2x हो जाएगा प्लस 2y हो जाएगा, बराबर 24 दूनी के 48। एनी प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है ना, बस काम हो गया। समीकरण 3 बना लो इसे। अब समीकरण 2 से समीकरण 3 को घटाने पर जो नीचे के चिन्ह है ना दोस्तों, ये परिवर्तित हो जाते हैं, विपरीत हो जाते हैं। ये प्लस तो ये माइनस, ये प्लस तो ये माइनस, ये प्लस तो ये माइनस। ठीक है, कुछ नहीं करना आप। यहाँ देखिए ये माइनस 2x है और ये x है, तो बड़े वाले का चिन्ह रखेंगे, ये माइनस, और 2 में से 1 जाएगा तो ओनली x। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए माइनस और ये प्लस बराबर हैं, यानी जब भी संख्या बराबर है और चिन्ह विपरीत है तो उनका मान 0 हो जाता है। ठीक है, तो ये 0 हो गया। अब यहाँ ये बड़ा, ये 48 है ना, चिन्ह माइनस रख लिया हमने। अब घटा दो तो कितना बचेगा, 18। कितना बचेगा, 18। ये देखिए माइनस से माइनस खत्म, x बराबर 18, x बराबर दोस्तों 18। ये बगुलों की संख्या कितनी आ गई, 18। कोई दिक्कत है नहीं ना, अगर दिक्कत हो कमेंट करिए, तुरंत हल किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो बिना देर के नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे। ठीक है दोस्तों,
तो नोट करिए, एक संख्या में 3 से गुणा करके, एक संख्या में 3 से गुणा करके उसमें 10 घटाया जाता है, उसमें से 10 घटाया जाता है। प्राप्त परिणाम में 7 से भाग दी जाती है, अंत में 5 प्राप्त होता है, अंत में 5 प्राप्त होता है। वह संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको हल करेंगे। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चनों में आप क्या करते हैं, जो बोल रहा है ना, जैसे बोला है वैसे करते जाइए, उत्तर अपने आप आ जाएगा। तो आइए हल करते हैं। एक संख्या में 3 से गुणा करके, मान लिया संख्या x है, क्या मान लो, माना संख्या x है, 3 से गुणा कर दो, 3x हो गया। अब क्या बोला है, 3 से गुणा करके 10 घटाया जाता है, 10 घटा दो, हो गया, 10 घटा भी दिए। प्राप्त परिणाम में 7 से भाग दी जाती है, ये प्राप्त हो गया ना, अब इसमें 7 से भाग देना है, तो पूरे में भाग देंगे, इस बात को ध्यान देना, ये परिणाम पूरा है और 7 से भाग पूरे में देना है। 7 से भाग भी हमने दे दिया। ठीक है दोस्तों, अंत में 5 प्राप्त होता है, मतलब ये पूरा हल करने पे क्या होता है, हमें 5 प्राप्त होता है। ठीक है, जैसा प्रश्न बोला वैसे वैसे करते गए, समीकरण बन के तैयार हो गया। अब हल कर लो, उत्तर आपके सामने। ये 7 से भाग है ना, इधर जाके गुणा हो जाएगा, तो 3x माइनस 10 बराबर 7 पच्चे 35। कोई दिक्कत है नहीं ना, ये देखिए 3x, ये माइनस है ना 10, इधर जाके प्लस, तो 35 और 10 45। कोई दिक्कत है नहीं, 3 से गुणा, इधर जाके भाग हो जाएगा, 3 एकम 3 और 3 पच्चे 15, 15 45 बताइए आपको। तो x बराबर 15 आ गया दोस्तों। क्या हो गया हमारा उत्तर, 15, x बराबर 15। कोई दिक्कत है नहीं ना, समझ में आ गया आपको, बिल्कुल समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या में 6 से भाग दी जाती है, 6 से भाग दी जाती है। प्राप्त भागफल में 5 जोड़ा जाता है, प्राप्त भागफल में 5 जोड़ा जाता है। पुनः योगफल को 9 से भाग देते हैं, पुनः योगफल को 9 से भाग देते हैं, तो भागफल 1 प्राप्त होता है, तो भागफल 1 प्राप्त होता है। वह संख्या बताइए, वह संख्या बताइए। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, क्या करना, जैसे बोला वैसे करते जाओ, उत्तर अपने आप आ जाएगा। मान लिया संख्या x है, ओके, हमने क्या माना, संख्या x है। अब जो बोल रहा है उसको आप करते जाओ। क्या बोला है, संख्या में 6 से भाग दी जाती है, दे दो 6 से भाग, 6 से हमने भाग दे दिया, x बटे 6 हो गया। प्राप्त भागफल में 5 जोड़ा जाता है, प्राप्त भागफल यही है ना, इसमें 5 जोड़ दिया हमने, 5 जोड़ा जाता है। ठीक है दोस्तों, पुनः योगफल को 9 से भाग देते हैं, यानी इस पूरे योगफल को आप 9 से भाग देते हैं, पूरे में भाग देंगे दोस्तों, यही यहाँ पे बस देखना है, 9 से भाग देते हैं, तो भागफल 1 प्राप्त होता है। भागफल मतलब पूरे का मान 1। अब तो हो गया ना समीकरण, कुछ नहीं करना, हल हो जाएगा। ये भाग है ना दोस्तों, 9 से भाग है, आप क्या करेंगे, इधर जाके गुणा। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, गुणा, और इसको क्या करेंगे, हल कर लीजिए। तो इसका लसा इसका बटा 1 हो गया ना, किसी भी संख्या का बटा 1 कर सकते हैं, तो इन दोनों का लसा 6 हो गया, 6 हो गया लसा, और यहाँ पे x और प्लस 1 से भाग देंगे, 6 बार जाएगा, 6 से गुणा करेंगे, 6 5 30। कोई प्रॉब्लम है नहीं ना, 9 एकम 9। अब यहाँ देखिए 6 से भाग है ना, इधर जाके गुणा हो जाएगा, तो x प्लस 30 बराबर 9 छक्के 54, 9 छक्के 54, और ये 30 प्लस है ना, इधर जाएगा तो माइनस, तो 54 माइनस 30, तो कितना बचेगा दोस्तों, 24। कितना बचेगा, 24। और ये हमारा क्या है, संख्या माने थे ना, तो वही संख्या निकल के आ गई 24। कोई दिक्कत है नहीं ना, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, उत्तर अपने आप आ जाएगा, जैसे प्रश्न बोलता है आप हल करते जाओ। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी संख्या में 5 से गुणा करके 10 जोड़ा जाए, किसी संख्या में 5 से गुणा करके 10 जोड़ा जाए, और इससे प्राप्त फल को 5 से भाग देकर मूल संख्या घटाई जाए,
मूल संख्या घटाई जाए तो क्या प्राप्त होगा। ठीक है, कुछ नहीं करना आपको, जैसे बोला हल करते जाओ। मान लो संख्या x है, क्या मानेंगे, माना संख्या x। कोई दिक्कत है नहीं ना। बस देखिए अब क्या बोला है, किसी संख्या में 5 से गुणा करके, तो 5 से गुणा कर दो, 5x हो गया। 5 से गुणा करके 10 जोड़ा जाए, 10 हमने जोड़ दिया, हो गया काम। इससे प्राप्त फल को 5 से भाग देकर, ये प्राप्त फल हो गया, इसमें 5 से भाग दे दो। 5 से भाग देकर मूल संख्या घटाई जाए। मूल संख्या मतलब ओरिजिनल संख्या यानी x माइनस x। तो क्या प्राप्त होगा, यही बोला है ना, तो क्या प्राप्त होगा। बस दोस्तों हल करिए, जो आएगा वही आंसर होगा हमारा, कुछ नहीं करना है। ये बट्टा 1 है ना, लसा ले लो, लसा क्या हो जाएगा 5। ठीक है, और यहाँ देखिए आपका 5x प्लस 10 पहले से है, और यहाँ दोस्तों माइनस है, तो माइनस 1 से भाग दोगे आप तो 5 बार जाएगा, तो 5x। कोई प्रॉब्लम है नहीं ना। ये देखिए 5x प्लस है और 5x माइनस है, तो जब भी संख्या बराबर हो और चिन्ह विपरीत हो तो उनका मान शून्य आता है। तो क्या बचा 10/5। 10/5 बचा ना, तो भाग दे दो इसमें। 10 में 5 से भाग दोगे तो 2, क्या आएगा 2, x बराबर 2। संख्या हमसे पूछा था, x बराबर 2 आ गया। कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत है आपको नहीं ना, उत्तर आ गया आपके सामने। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे, अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, किसी संख्या के 8 गुना को, किसी संख्या के 8 गुना को 4 से भाग देकर, 4 से भाग देकर मूल संख्या का 2 गुना घटाने पर, मूल संख्या का 2 गुना घटाने पर क्या प्राप्त होगा, क्या प्राप्त होगा। नोट कर लिया आपने क्वेश्चन, क्वेश्चन दोबारा सुन लेंगे, नोट कर लेंगे। किसी संख्या के 8 गुना को 4 से भाग देकर मूल संख्या का 2 गुना घटाने पर क्या प्राप्त होगा। तो मान लो संख्या x है, क्या करोगे, मान लिया संख्या x है, अब जैसे बोला उससे हल करते जाएंगे। संख्या के 8 गुना, 8 गुना मतलब 8 से गुणा यार, 8x हो गया। किसी संख्या के 8 गुना 4 से भाग देकर, 4 से भाग दे दो आप, 4 से भाग भी दे दिया हमने, देकर मूल संख्या का 2 गुना, मूल संख्या x है, 2 गुना क्या हो जाएगा 2x, घटाने पर बोला है, घटाने पर, घटाने पर क्या प्राप्त होगा। बस हल करिए, उत्तर आ जाएगा दोस्तों। इसका बट्टा 1 मान सकते हैं, किसी भी संख्या का, संसार की किसी भी संख्या का बट्टा 1 कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं इसके लिए। तो लसा 4 हो जाएगा। लसा क्या होता है, लसा वह संख्या होती है, लसा वह संख्या होती है जिसमें नीचे दोनों से भाग दें और आसानी से कटे, तो लसा कहते हैं। और आसान भाषा सुन लीजिए, लसा वह छोटी से छोटी संख्या होती है जिसमें दिए गए पदों से भाग देने पर पूर्णतः विभाजित हों। लसा 4 हो गया, एक बार जाएगा, 8x हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, माइनस है ना, तो 4 बार जाएगा, और 4 से गुणा कर देंगे आप तो क्या हो जाएगा 4 दूनी के 8x। ठीक है, ये देखिए ये संख्या बराबर है, बराबर है, विपरीत चिन्ह है 0, क्या हो गया दोस्तों 0/4। और आप जानते हैं, और आप जानते हैं किसी भी संख्या में, सॉरी किसी भी संख्या से 0 में भाग देने पर क्या आता है 0। ठीक है दोस्तों, तो मान आपका क्या हो जाएगा 0। वो संख्या कौन सी थी, सॉरी 0 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसको हल करने पे क्या आ जाएगा 0। ठीक है दोस्तों, अगला टाइप है, जैसे लगभग हर परीक्षाओं में पूछता है आपसे, इकाई का अंक ज्ञात करो, इकाई के अंक ज्ञात करो। 3-4 बड़ी बड़ी संख्याएं दे देगा और गुणा करने के लिए बोलेगा इकाई का अंक ज्ञात करो। तो दोस्तों क्या करेंगे आप, कुछ नहीं, क्या करेंगे इकाई के अंकों को आपस में गुणा कर लेंगे और जो आएगा वही उत्तर होगा। आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे। पहला क्वेश्चन दोस्तों, पहला क्वेश्चन है 756 गुणे 938, उसके बाद क्या गुणा दिया है आपको 872, क्या है दोस्तों 872। अब ऐसे संख्या आपको दे रखा है और बोल रहा है इकाई का अंक ज्ञात करो। इकाई का अंक
गुणा करने पे इकाई का अंक ज्ञात करो। दोस्तों अगर आप गुणा करने लगेंगे ना तो इसको गुणा करने में कम से कम 5 मिनट लगेंगे, कम से कम 5 मिनट। और आपको पेपर में समय कितना मिलता है? मुश्किल से 40 सेकेंड। कितना मिलता है दोस्तों? 40 सेकेंड मिलता है, वो भी नहीं मिलता है किसी किसी पेपर में 30 सेकेंड। तो आप क्या करेंगे? अगर आप तरीका नहीं जानेंगे तो आप करते रह जाएंगे, उत्तर नहीं आएगा। हमसे दोस्तों क्या पूछा था? इकाई का अंक ना। तो आप इन सबके इकाई का अंक उठा लो, गुणा कर दो, वही उत्तर होगा। तो इसमें इकाई 6 है, इसमें 8 है, इसमें 2 है, कुछ नहीं करना। 8 छक 48, 8 छक 48 और गुणे 2, 48 दूनी के 96, 48 दूनी के 96। इकाई का अंक क्या आ गया दोस्तों? 6। इकाई का अंक क्या आ गया? 6। इससे क्वेश्चन आते हैं, इससे कठिन नहीं आएगा। ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में अक्सर पूछते हैं और आप तरीका नहीं जानते हैं तो कम से कम 5 मिनट तो आप खो ही देंगे और उन 5 मिनटों में आप कम से कम 10 क्वेश्चन हल करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है आपको 631 गुणे 289 गुणे 871 गुणे 429 गुणे 796 और आपसे बोला है कि गुणा करने के बाद इकाई का अंक बताइए। इकाई का अंक बताइए। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन जब भी आए ना तो कुछ मत करना, इकाई के अंक को उठा लेना और गुणा करना, जो लास्ट में आएगा वही इकाई का अंक होगा। तो यहाँ पे 1 उठा लेंगे और यहाँ पे 9 और यहाँ से 1 और यहाँ से 9 और यहाँ से इकाई का अंक 6। सिर्फ इकाई का अंक से मतलब है हमें, चूंकि इकाई का अंक बताना है। तो 1 से 1 में गुणा करेंगे, 1 ही रहेगा। 1 9 9 मतलब इस दोनों 1 का काम खत्म। और 9 9 81 यानी पुनः 1 आ गया। 81 में 1 आता है लास्ट में, तो 1 आ गया। तो 1 से 6 में कर देंगे, 1 से 6 में कर देंगे तो 6 कम 6। उत्तर कितना होगा दोस्तों? 6। उत्तर कितना होगा दोस्तों? 6। कोई दिक्कत है नहीं ना? तो बस ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे और एक क्वेश्चन इस पे कर लो, इसके बाद नेक्स्ट टाइप बताते हैं आपको। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे 708 गुणे 545 गुणे 608 गुणे 122 गुणे 904 गुणे 218। नोट कर लिया आपने? क्वेश्चन स्क्रीन पर भी है, वीडियो को आप रोक कर भी नोट कर लेंगे। और इसमें इकाई का अंक याद करना है। हल करने के बाद इकाई का अंक आपको बताना है। तो दोस्तों कुछ नहीं करना है, सेम प्रोसेस जो आपने पहले किया। इकाई का अंक उठा लो, गुणा कर लो। तो यहाँ देखिए कितने 8 हैं, 1 8 2 8 और 3 8। ठीक है दोस्तों, तो क्या 8 का 3 बार गुणा करिए, इकाई का अंक उठा लीजिए। ठीक है, सबका इकाई का उठाएंगे। 8 गुणे यहाँ पे 5 और यहाँ दोस्तों 8 और यहाँ दोस्तों 2 और यहाँ पे 4 और यहाँ पे 8। तो ये 8 और एक ये 8 और ये तीनों को आप एक साथ गुणा कर लो। 8 का घन कितना होता है? 512। 8 का घन कितना होता है? 512। इकाई का अंक क्या मिल जाएगा हमको? 2 मिल जाएगा। 8 का काम खत्म, इकाई का अंक 2 मिल गया। अब ये देखिए 5 चौके 20, 5 चौके 20 और 20 दूनी के 40। ठीक है, तो 40 मिल गया हमको गुणा करने पे। इकाई का अंक क्या मिला? 0। और जब 2 से आप 0 में गुणा करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा आपका? इकाई का अंक पूरा 0। इकाई का अंक 0। ठीक है दोस्तों, ठीक है। कोई दिक्कत है तो कमेंट करिए, हल किया जाएगा फिर से। और दोस्तों अब अगले टाइप के हल करेंगे जो घात के रूप में आते हैं। जैसे किसी भी संख्या घात दे देगा और आपसे बोलेगा इकाई का अंक ज्ञात करो, तो आप क्या करोगे? ठीक है दोस्तों, तो जो क्वेश्चन घात के रूप में आते हैं, पावर के रूप में, उनको आप कैसे हल करेंगे? जैसे दे दिया आपको, किसी भी संख्या को दे देगा और घात कुछ भी कर देगा, 80 85 60 20 25 30। तो अगर आप बेसिक से करने लगे ना गुणा करके घात का, तो आप लगाते रह जाएंगे, उत्तर नहीं आएगा। उत्तर नहीं आएगा और पूरा समय लॉस कर देंगे। ठीक है, तो इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों, एक छोटा सा आपको बात समझना है, बाकी अपने आप आ जाएगा। एक बात आप समझना है, यहाँ पे किसी भी संख्या के अंत में अगर 0, ठीक है, 0 1 5 6, 0 1 5 और 6, ये चारों अंक अगर आ रहे हैं किसी भी संख्या के अंत में, और घात कितना भी कर लो ना, घात कितना भी कर लो,
इकाई का अंक यही आएगा। 0 है तो 0 आएगा, 1 है तो 1 आएगा, 5 है तो 5 आएगा, 6 है तो 6 आएगा। आइए एग्जाम्पल देख लेते हैं। आइए एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों। एग्जाम्पल आप देखेंगे यहाँ पे 1570 क्या दे रखा है आपको, 1570 की घात कितना की घात दे रखा है आपको 67 67। अब बोला इकाई का अंक याद करो। अगर दोस्तों आप इसको हल करने लगे ना तो उत्तर नहीं आएगा। अच्छा, हमने क्या बोला था, जिस संख्या के अंत में 0, 1, 5, 6 कोई भी संख्या हो इनमें से तो उसका मान इकाई का अंक क्या आता है, वही आता है। 0 है तो 0, ठीक है। तो इसको आप क्या कर देंगे, सीधा 0 कर देंगे। इकाई का अंक क्या आएगा, 0 आएगा। इसको आइए हम प्रूफ करते हैं नियम से। नियम क्या होता है दोस्तों कि जो घात रहता है ना, घात में 4 से भाग देते हैं। घात 67 है, घात कितना है 67, इसमें 4 से भाग दो, 4 से भाग दो, 4 एकम 4, 2 बचा 27 हो गया, 4 छक्के 24, तो कितना बचा 3। शेषफल कितना बचा 3। जो शेष बचता है ना दोस्तों, जो शेष बचता है उसी को हम घात कर देते हैं इकाई वाले अंक पे। तो इकाई का अंक 0 है ना इसमें, तो 0 की घात आप क्या करेंगे, शेष को, तो शेष 3 है। तो ये क्या हो जाएगा, कितना भी गुणा कर लो 0 का 0 ही आएगा, आ गया 0। और ऐसे भी 0 आपका पहले ही पता था। किसी भी संख्या के अंत में अगर 0, 1, 5, 6 दिया हो तो गुणा घात कितना भी कर लो 0 ही आएगा। अगर 1 दिया हो तो 1 ही आएगा, 5 है तो 5 ही आएगा, 6 है तो 6 ही आएगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे दोस्तों, 1246 1246 की घात 1246 की घात 85। क्वेश्चन क्या है, 1246 इसकी घात कितना दे रखा है 85। कितना दे रखा है दोस्तों 85। अब बोला इकाई का अंक क्या होगा, तो आपको हमने क्या बताया था, जब भी 0, 1, 5, 6 आ जाए और घात कितना भी दिया हो तो इकाई का अंक वही होता है जो ये है, ठीक है। तो इसका मान हम जानते हैं कि 6 आएगा, लेकिन आइए नियम से भी करके देखते हैं। तो घात को उठा लो, 85 घात दिया है ना, 4 से दोस्तों भाग दे दो। 4 से किसी भी संख्या का घात दिया हो तो घात में 4 से ही भाग देंगे। 4 से भाग दो दोस्तों, कै बार जाएगा, भाग दोगे तो कितने बार जाएगा, 4 दूनी के 8, 5 बच गया, 1 बार भाग जाएगी 5। अरे सॉरी देखिए दिमाग से उतर गया। यहाँ पे क्या बचा है दोस्तों, 5 बचा है ना, ठीक है। 5 में 4 से 1 बार जाएगा तो 4, 1 बच गया। 1 जो बचा है क्या है, शेष है, शेषफल है। और मैंने बोला था आपको कि जो भी हो शेषफल आता है उसी को हम घात कर देते हैं। और इकाई के अंक के ऊपर, इकाई का अंक 6 है तो 6 की घात 1 करेंगे, चूंकि शेषफल 1 आया है। अब 1 ही 6 ही ना होगा, 6 ही उत्तर होगा। आपको हम पहले भी बता चुके थे, किसी भी संख्या की घात कितनी भी दी हो, अगर उसका इकाई का अंक 0, 1, 5, 6 इन चारों में से एक भी दिया हो ना, तो इकाई का अंक वही आएगा जो दिया है। प्रूफ भी हो गया आपके सामने, प्रूफ भी हो गया ना। तो अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों नोट करेंगे, 4137 की घात 4137 की घात कितना है दोस्तों, 4137 के पावर 100 कितना दे रखा है 32, 132। बोला इकाई का अंक ज्ञात करो। क्या बोला है आपसे, इकाई का अंक ज्ञात करो। तो मैंने क्या बोला था आपको, क्या बोला था कि 0, 1, 5, 6 इनमें से तो कोई नहीं है ना, तो मतलब हल करो। तो घात उठा लो, घात 132 है, घात 132 4 से भाग दे दो, 4 से भाग दे दो तो 4 तिहाई 12, 1 बचा उतार लिए 12 हो गया, 4 तिहाई 12। अरे ये तो 0 आ गया। शेषफल क्या आ गया दोस्तों,
शेषफल कितना आ गया 0। अब बोलेंगे अब क्या करूं, अब आप सोचेंगे अब क्या करूं। दोस्तों नोट करिए इसको, अगर शेषफल 0 आ जाए तो इकाई के अंक की घात हम 4 कर देते हैं। क्या कर देते हैं? 4। इकाई का अंक कितना है? 7 है ना, और शेषफल 0 आ गया, 0 घात नहीं करोगे चूंकि मान 1 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप क्या करेंगे, अगर 0 आ गया तो घात को आप 4 कर देंगे सीधा, बिना कुछ सोचे। अब बस देख लीजिए क्या आएगा, इकाई का कोई उत्तर होगा। तो 7 का घन कितना होता है? 343। कितना होता है? 343। और उसमें 7 से पुनः गुणा करेंगे, चूंकि 7 का घन है ना, 4 बार घन कह रहे हैं, 4 है, तो घन 343 गुणे 7 तो 7 के 21। 21 यानी लास्ट में क्या आ रहा है? 1। यानी क्या होगा, इस पूरे को हल करने पे इकाई का अंक 1 आएगा। इकाई का अंक दोस्तों 1 आएगा। अब भी कोई दिक्कत है तो कमेंट करिए, तुरंत समाधान किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 1549 की घात 89। 1549 की घात 89। अगर क्वेश्चन आपको आ रहा है तो तुरंत आंसर भेजिए, आपके पास है 5 से 10 सेकेंड। क्या क्वेश्चन था दोस्तों? 1549 की घात 89। ठीक है, तो क्या करना है आपको? कुछ नहीं, 89 में आप भाग दे दो। 89 में आप 4 से भाग दो। 4 से भाग देंगे, 4 2 बार जाएगा, 4 दूनी के 8। यहाँ पे 9 बचेगा, पुनः 2 बार जाएगा, 4 दूनी के 8। 1 बचेगा, और ये 1 क्या बचा है? इस 1 को हम क्या कहते हैं दोस्तों? शेषफल कहते हैं, शेष कहते हैं। और आप जानते हैं कि जो शेष आता है ना, इकाई के अंक पे घात कर दो। इकाई का अंक 9 है, 9 घात 1 कर दो, तो ये क्या आ जाएगा? 9। क्या आएगा दोस्तों? 9। आपके इकाई का अंक क्या आ गया? 9 आ गया। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया ना? तो ऐसे क्वेश्चन जो भी आएंगे, मैं उम्मीद करता हूं आप तुरंत हल कर लोगे। मैं उम्मीद करता हूं आप तुरंत हल कर लोगे। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे, थोड़ा हटके है। एक संख्या का 3/7, एक संख्या का 3/7 का 1/4 का 1/4 का 2/5 का 2/5 15 के बराबर है, वह संख्या कौन सी है? 15 के बराबर वह संख्या कौन सी है? मान लो संख्या x है। क्या है? संख्या x है। अब जैसे बोला वैसे हल करते हैं, उत्तर अपने आप आ जाएगा। क्या बोला है कि संख्या का 3/7, तो हमने मान लिया x 3/7 कर दिया। ठीक है, अब पुनः बोल रहा है का 1/4, तो हमने का 1/4 भी मान लिया। हो गया ना? पुनः क्या बोल रहा है? 2/5। लो भाई 2/5 भी हमने कर दिया। अब क्या बोल रहा है? 15 के बराबर है। लो 15 के बराबर कर दिया। कर दिया ना बराबर, जैसे बोला वैसे कर दिया। अब उत्तर अपने आप से निकाल लेंगे। ये देखिए 2 दूनी के 4। ठीक है, खत्म। और यहाँ देखिए 3 से गुणा है ना, इधर जाके भाग हो जाएगा, तो ये क्या हो गया? 5 हो गया ना। 5 3 5 15, और यहाँ ऊपर x बचा है, और नीचे 5 दूनी के 10, और साथ में गुणा 70 हो गया। 70 से जाके इधर गुणा हो जाएगा, क्योंकि इधर भाग है, तो x बराबर क्या हो जाएगा? 70 से गुणा करोगे तो एक 0 है, उतार लो 0। अब क्या बचा? 7 और 5, 7 5 35, 7 5 35, यानी 350। वो संख्या क्या होगी? 350। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, आप समझ लिए, बिल्कुल समझ में आना चाहिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन आप नोट करेंगे। अगर दोस्तों आपको क्वेश्चन समझ में ना आता हो, वीडियो को कई बार देखिए, अवश्य समझ में आएगा। और क्वेश्चन को रोक कर वीडियो नोट कर लिया करिए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक संख्या के 1/2, 1/3, 1/4 भागों का योग उस संख्या से 4 अधिक है, उस संख्या से 4 अधिक है, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, नोट कर लिया आपने? वीडियो को रोक कर क्वेश्चन आप नोट कर लिया करिए। अब हल देखिए इसका। मान लिया संख्या x,
मान लिया संख्या x, जैसे बोला वैसे हल करो। बोला है संख्या के 1/2, तो हमने संख्या का 1/2, लो भाई 1/2 कर दिया। अब क्या बोला 1/2, ये तो हो गया, जोड़ बोला है सबका, यानी ऐसे मत करो इसको जब 1/2 सबका जोड़ बोल रहा है ना, गुणा तो करना नहीं, एक साथ में करेंगे, तो बस अलग अलग कर लो। 1/2 हो गया प्लस, अब क्या बोला 1/3, तो ये x/3 हो जाएगा, प्लस क्या बोला है 1/4, तो ये x/4, ठीक है। 4 भागों का योग, भागों का योग भी कर लिया हमने, भागों का योग संख्या से 4 अधिक है, लो संख्या भी कर लिया। और जब ये 4 अधिक है, इसमें भी 4 जोड़ देंगे, अब तो हो गया ना बराबर दोनों पक्ष, हो गया ना। और दोस्तों आप सोचते होंगे ये कहाँ से आ गया, ये बोल रहा है संख्या का 1/2, तो जो बोलता है उसमें गुणा कर देते हैं, तो 1/2 से x में गुणा करेंगे तो x/2, 1/3 से करेंगे तो x/3, और x में 1/4 से गुणा करेंगे तो x/4। अब तो हो गया हल, बस x का मान निकाल लो, पूरे का लसा लो। लसा वह संख्या होती है जो इन तीनों से कट जाए, तो 12, ठीक है। 2 × 6 = 12, 6x प्लस 3 से 3 × 12, तो 4x प्लस 4 × 3 = 12, तो 3x बराबर x + 4, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए 6 × 4 = 10, 3 = 13, 6 × 4 = 10, 3 = 13, 13x। और यहाँ दोस्तों, और यहाँ आप क्या करेंगे, ये देखिए 12 गुणा होगा ना, ये भाग जाके दोनों में गुणा हो जाएगा, ये कोष्टक लग जाता है, और गुणा होता है तो पूरे अंदर सब में होता है, तो 12x प्लस 12 × 4 = 48। कोई दिक्कत है नहीं ना। ये देखिए प्लस जाके माइनस हो जाएगा, 13 में से 12 गया, 1 बचेगा, यानी x बराबर 48, x बराबर 48, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ, इसी क्वेश्चन के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है, और ये संख्या पद्धति भी हमारा समाप्त हो गया। और दोस्तों अगली वीडियो अगले टॉपिक के साथ आपसे हम कल मिलते हैं, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। और दोस्तों हमारी वीडियो को आप शेयर करिए, लाइक करिए दोस्तों, और सब्सक्राइब और कमेंट, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, बाय।